हेलो BLED सेकेंड ईयर। आज हम जो पोएम लेके आए हैं वो है तोरु दत्त की कैजुअरी इन अ ट्री। सो दिस पोएम हैज़ बीन एन ऑटोबायोग्राफिकल पोएम बाय द ऑथर, एंड इन दिस पोएम द पोएटिस हैज़ डिफाइंड वो मेन ऑब्जेक्टिव इज एसोसिएटेड विद अ ट्री। सो इट इज़ एन ओक लाइक ट्री मेनली फाउंड इन सदर्न इंडिया, and this tree belongs to she oak category. Now what is the theme of the poem? The theme of the poem is that the deep drive affection of the poetess towards the tree. So why she is driven by the tree? Because her history is associated, as I said, ki autobiographical hai approach. To autobiographical kyun hai? Because she has lost her sister and brother. So she has lost, now she is reminding them, now she is memorizing them, and the tree is they used to play there beneath the tree, and the tree is still laying down over there, and she remembers the past time when she used to play with them. So this is the book's cover, and this is a picture of Toru Dutt. As I told you in the introduction part, the tree is the main focus, hai na? And these are the children. Those play around the tree are the main person, and after that they miss each other. So the poet is also doing. Now let's move on to the poem. Tree on lower boughs is bunny offspring leap about and play, and far and near kokilas hail the day, and to their pastures wend our sleepy cows, and in the shadow on the broad tank cast by that hoar tree so beautiful and vast, the water lilies spring like snow and mast. Yeah, here the poet is saying in the lower boughs, यानी निचले जो उसका पहाड़ी का जो निचला सा स्तर होता है जहाँ पे ढलान होती है, वहाँ पे पनी ऑफ स्प्रिंग लीप अबाउट, जो बच्चे हैं खेल रहे हैं, जो जानवर हैं चरते हैं, फार एंड नियर कोकिलाज जो कोयल है वो गाती है, तो कोकिलाज आर सिंगिंग इन द फुलेस्ट ऑफ देयर थ्रॉट, एंड देयर पैश्चर्स वेंट ऑन स्लीपी काउज, लाइक पैश्चर्स आर सो ग्रीनरी दैट दोस cows are grazing, and that is a such a sleepy atmosphere around by that whole tree so beautiful and vast, and all around is that tree is there which is straight upright and which is beautiful and vast, yani bahut bada tree hai. The water lilies spring like snow and mast, jaise ki water lilies the ugayi hai jaise ki barf sare mein ho jati hai, to water lilies jaise white color ki hai aise lag raha hai jaise snow ho gayi hai. But not because of its magnificence, dear is the casualty to my soul. तो ये कैजुरीना ट्री अपने मैग्निफिसेंस के लिए नहीं, लेकिन ये मुझे बहुत डियर है. इट इज़ वेरी डियर टू माई सोल, ये मेरे हार्ट के बहुत, मेरी आत्मा के करीब है. बिनीथ इट वी हैव प्लेड, तो एज आई टोल्ड यू इन द बिगिनिंग दैट शी इज़ रिमाइंडिंग हर पास्ट चाइल्डहुड डेज. बिनीथ इट जो ये खेलते थे उसके नीचे, ओ स्वीट कंपेनियंस, जो अपने ब्रदर एंड सिस्टर को रिमाइंड कर रही है, फॉर योर सेक शैल द ट्री बी एवर डियर, और तुम्हारी ही वजह से ये ट्री मुझे हमेशा प्यारा रहेगा. ब्लेंड विद योर इमेजेस इट शैल अराइज इन मेमोरी टिल द हॉट टीयर्स ब्लाइंड माई आईज, तो ये मेरी इमेजेस में ब्लेंड होता रहेगा. What is the days like mama that I hear, मैं क्या सुन सकती हूँ, like the sea breaking on a shingle beach, it's the tree lament and airy speech. अब इसमें ये कह रही है the tree की जो rough skin है वो ऐसी है कि जो मुझे feel होती है, ठीक है, मैं इसकी rough skin को feel कर सकती हूँ जैसे जैसे ये softness से rough हुआ है. Unknown yet well known to the eye of faith, I have heard that wail far away in distant land many a sheltered baby bay when slumbered in his cave the water wraith. तो मैंने ये सुना है बहुत दूर दूर तक कि खाड़ी में और सी के शोर में कि वाटर जो है, वाटर लिलीज, वाटर wraith, ये सब का मैंने शोर सुना है, लेकिन इतना जो है उनकी भाषा इतनी नहीं अच्छी जितने की ये ट्री. एंड द वेव्स जेंटली किस द क्लासिक शोर, जैसे कि ये जो वेव्स है समुद्र की लहरें हैं, ये क्लासिक यानी अच्छे टाइप के बने बनाए जो शोर्स हैं बंदर समुद्र के तट हैं उनको छूती हैं. मैं तो इतनी दूर चली गई हूँ जैसे कि
फ्रांस और इटली घूम आई हूँ, यानी कि सम जैसे कि बीनीथ द मून, यानी कि मून के नीचे पहुँच गई हूँ, यानी इंडिया से इतनी दूर दूर तक घूम आई हूँ। व्हेन अर्थ लेड एंड ट्रेस अ ड्रीमलेस सोन एंड एवरी टाइम द म्यूजिक रोज बिफोर माइन इनर विजन रोज अ फॉर्म सबलाइन दाई फॉर्म ओ ट्री एज इन माई हैप्पी प्राइम। तो ऐसे ही तुम मुझे मेरे उस मधुर संगीत और उस गुलाब की तरह स्वीट लगते हो जैसे कि एक रोज का विजन होता है। दाई फॉर्म ओ ट्री इन माई हैप्पी प्राइम आई सॉ दी इन माई ओन लव नेटिव क्लाइम। और मैं वैसी ही खुशी महसूस करती हूँ। देयर फॉर आई फेन वुड कॉन्सिक्रेट अ ले अनटू दाय ऑनर ट्री बिलवड ऑफ दोज नाउ एंड ब्लेस लीप फॉर आई रिपोज। अब उन्हीं उन्हीं बिलवड्स के लिए मैं जो हूँ ऑनर करती हूँ तुम्हें याद करके, जो कि अब मेरी लाइफ में नहीं है। और डियरर देन लाइफ टू मी दे वर वेरी डियरर टू मी देन माई लाइफ। मैरिज बी नंबर्ड वेन द डेज आर डन। और मैं उन दिनों को याद करती हूँ जो बीत गए हैं, विद डेथलेस ट्रीज लाइक दोज इन बॉर्डेल। तो एक है जगह जहाँ पे ये कहती है कि डेथलेस ट्रीज़, यानी कि इतने बड़े बड़े और इतने पुराने पेड़ हैं जो डेथलेस हैं, मतलब उनकी लाइफ ही इतनी ज़्यादा है कि हम उसे फील नहीं कर सकते। फियर ट्रेम्बलिंग होप एंड डेथ द स्केलेटन एंड टाइम द शैडो। और उन्हें इस चीज़ का डर भी नहीं है कि वो किसी दिन स्केलेटन में चेंज हो जाएंगे। एंड टाइम द शैडो एंड द वीक द विजन। तो उन्हें इस चीज़ से डर नहीं लगता है। दैट वुड दाई ब्यूटी फेन ओ फेन रिहर्स मे लव डिफेंड दी फ्रॉम ऑब्लिवियन कर्स। उन्हें इस उन्हें जो टाइम की जो शेडो होती है वो भी उन्हें वीक नहीं कर पा रही है। लाइक अ ह्यूज पाइथन वाइंडिंग राउंड एंड राउंड द रगड ट्रंक। और इसके चारों तरफ जो ट्री है, इसके चारों तरफ जो बेल लिपटी हुई है, तो वो इस तरीके से लाइक अ क्रीपर, क्रीपर मतलब रेंग के चलने वाले जितने जानवर होते हैं क्रीपर कहते हैं। सो इस तरीके से द जो बेल है दैट इज़ वाइंडिंग राउंड एंड राउंड अप टू इज़ वेरी समिट नियर द स्टार्स। उस पर उसका जो अप पोर्शन है ट्री का वो ऐसा लगता है जैसे तारों को छू रहा होगा। अ क्रीपर क्लाइम्स इन हूज एम्ब्रेजिस बाउंड नो अदर ट्री कुड लिव। और मैं ये समझती हूँ जिस पे इतने सारे क्लाइंबर्स हों तो वो ट्री ज़्यादा दिन तक जिंदा नहीं रह सकता, लेकिन तुम हो तो बट गैलेंटली द जायंट वेयर्स द स्कार्फ। लेकिन तुम ऐसे गैलेंट हो, मतलब इतने जायंट और इतने बड़े हो कि तुम उसे स्कार्फ की तरह ओढ़े हुए हो। एंड फ्लावर्स आर हंग इन क्रिम्सन क्लस्टर्स ऑल द बाउज अमंग वेयर एन ऑल डेज आर गैदर्ड बर्ड एंड बी एंड ऑफ एंड नाइट्स एंड गार्डन ओवरफ्लोज। अब वो ट्री की जो इम्पॉर्टेंस है रिलेशनशिप की वो बिल्ड कर रही हैं पोएटिस। ओके नाउ अब वो नाइट और गार्डन से उसको कंपेयर करती हैं। संग डार्कलिंग और ट्री वेन वाइल मैन रिपोज, उसको तब भी कंपेयर करती हैं, उसको उसकी सुंदरता भी याद दिलाती हैं, उसकी स्ट्रेंथ भी याद दिला रही हैं। वेन फर्स्ट माई केजमेंट इज़ वाइड ओपन थ्रोन एट डॉन माई आईज डिलाइटेड ऑन इट रेस्ट सम टाइम्स एंड मोस्ट इन विंटर ऑन इट्स क्रेस्ट अ ग्रे बबून सिट्स स्टैच्यू लाइक अ लोन। तो वो कहती हैं कि एनिमल्स जो हैं लाइक बबून एंड बर्ड्स आर इंट्रोड्यूस्ड दैट ब्यूटी एंड नरिशिंग ऑफ नरिशमेंट ऑफ नेचर। तो जो भी हैं जो एनिमल्स एंड बर्ड्स हैं दे आर लाइक इंट्रोड्यूस्ड विद द ब्यूटी ऑफ नेचर अराउंड यू। आप इसी पेड़ पे आके बैठती हैं, जितनी भी बर्ड्स हैं बबूनस हैं तो दे enjoy the beauty of the nature as well as they are flourished, यानी वो पल रहे हैं और बहुत अच्छे से रह रहे हैं। तो ये तो हो गई हमारी पोयम। अब वापस आते हैं इसकी समरी पे। आप इसका एक स्क्रीन शॉट ले लें, एक मिनट, जस्ट अ मिनट, आई विल टेल यू। येस दिस इज़ द सिनॉप्सिस, इसका आप स्क्रीन शॉट ले लीजिए। देन देयर इज़ समरी, आप इसका स्क्रीन शॉट ले लीजिए, ठीक है। एंड जस्ट नोट डाउन द समरी इन योर नोटबुक्स। दिस इज़ द सेकेंड समरी, आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके तो ये पूरा पैरावाइज स्क्रीनशॉट, पैरावाइज एक्सप्लेनेशन इज़ देयर एंड यू कैन मेक द गुड नोट्स। अब मैं आपको ये मैंने आपको थीम भी करा दी है। अब थोड़ा सा पोएटस के बारे में डिस्कस करूँगी कि हु वॉज तोरू दत्त। एक्चुअली तोरू दत्त एक्चुअली रोट दिस पोयम इन 1881
एंड दिस पब्लिश्ड इन एक्चुअली इट पब्लिश्ड इन 1881 एंड दिस इज़ अ वेरी नेचुरिस्टिक ऑटोबायोग्राफिकल क्रिएशन ऑफ तोरुदत्त एंड आफ्टर दैट शी रोड मैनी पोएम्स लाइक सावित्री लक्ष्मण एंड क्रिसमस तो दीज आर अदर पोएम्स बाय तोरुदत्त एंड तोरुदत्त लाइफ वॉज अ लिटिल ट्रैजिक शी लॉस्ट हर सिस्टर एंड ब्रदर एंड ऑल्सो आफ्टर मैरिज ऑल्सो देर वर सम ट्रेजिडीज अराउंड इन हर लाइफ सो बट शी इज़ द फर्स्ट इंडियन इंग्लिश राइटर वुमेन राइटर पोएट हु हैज कम्पोज सेवरल ब्यूटिफुल पोएम्स ऑटोबायोग्राफिकल राइटिंग्स एंड शी हैज़ बीन द एंग्लो इंडियन पोएटिस राइट सो दैट इज मोर देन इनफ यू जस्ट मेक नोट्स प्रॉपरली एंड टुमारो वील डिस्कस अनदर पोएम